वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह। संगत जी, अज असी 13वीं ते 14वीं पौड़ी 6वीं बार की गल करांगे। 13वीं पौड़ी है जी पैरां दी सफलता। भाई गुरदास जी लिखते ने, गुरमुख पैर सखार थे, गुरमुख मार्ग चाल चलंदे। गुरमुख पैर सकार थे, गुरमुख मार्ग चाल चलंदे। गुरु द्वारे जान चल, साध संगत चल जाए बहंदे। तावन पर उपकार नो, गुर सिखा नो खोज लहंदे। द्विधा पंथ न तावनी, माया विच उदास रहंदे। बंद खलासी बंदगी, बिरले के हुक्मी बंदे। गुरसिखा पर दखना, पैरी पैर हरास करंदे। गुर चेले पर चै पर चंदे, गुर चेले पर चै पर चंदे। संगत जी, भाई गुरदास जी लिखते ने, गुरमुख पैर सकारथी। सकारथी मतलब सफल होंदे हन। उन्हां गुरमुखां दे पैर सफल ने जिहड़े गुरमुख मार्ग चाल चलंदे, जिहड़े गुरसिखी मार्ग ते आप भी चलदे ने ते दूजिआं नूं भी चलाउंदे ने, होरनां नूं भी चलाउंदे ने। जी गुरु द्वारे जान चल, कहिंदे फिर उह जिहड़े गुरसिख ने उह गुरद्वारे भाव गुरु दे दरबार वल चल के जांदे ने। साध संगत जल चाए बहंदे, फिर साध संगत विच बैठ के शब्द सुनते हैं, गुरु उपदेश सुनते हैं। अगे तावन पर उपकार, गुरसिखा खोज लहंदे। तावन पर उपकार, कहते फिर वह पर उपकार दौड़ते हैं। तावन दौड़ते हैं, पर उपकार करने दौड़ते हैं, तो गुरसिखा खोज लहंदे, तो गुरसिखा ढूंढ ढूंढ के लभदे ने। जी द्विधा पंथ ना तावनी, माया विच उदास रहंदे। द्विधा पंथ ना तावनी, द्विधा दे पंथ भाव अनमतां विच नहीं जांदे, मनमती है उन्हां विच नहीं जांदे, सगों माया विच उदास रहंदे। माया कोल हुंदे होए भी उदास भाव निम्रता विच रहंदे हन। गुरबाणी का भी फरमान है संगत जी, जिवें द्विधा ना पढ़ो, हर बिन होर ना पूजो, मड़े मसाण ना जाई। अगे जी बंद खलासी बंदगी, बिरले के हुक्मी बंदे। कहिंदे बंद खलासी भाव मुक्ति, मुक्ति तां प्रभु दी बंदगी। बंद खलासी बंदगी जिहड़ी मुक्ति है, तां प्रभु दी बंदगी भजन सिमरन नाल ही हुंदी है। बिरले के हुक्मी बंदे, पर अजिहे बंदे बिरले ही पुरश हन, अजिहे बिरले ही हुंदे हन। जिवें गुरबाणी दा भी फरमान है कि कोट मदे को बिरला सेवक, ਹੋਰ ਸਗਲੇ ਵਿਹਾਰੀ। ਜੀ ਗੁਰਸਿੱਖਾਂ ਪ੍ਰਦਖਣਾ, ਪੈਰੀ ਪੈਰ ਹਰਾਸ ਕਰਨ ਦੇ। ਗੁਰਸਿੱਖਾਂ ਪ੍ਰਦਖਣਾ, ਪ੍ਰਦਖਣਾ ਮਤਲਬ ਪ੍ਰਕਰਮਾ ਕਰਨਾ। ਕਹਿੰਦੇ ਜੋ ਗੁਰਸਿੱਖਾਂ ਦੀਆਂ ਪ੍ਰਦਖਣਾ ਭਾਵ ਪ੍ਰਕਰਮਾ ਸਤਿਕਾਰ ਨਾਲ ਕਰਦੇ ਤੇ ਪੈਰੀ ਪੈਰ ਹਰਾਸ ਕਰਨ ਦੇ। ਇੱਥੇ ਫਿਰ ਪੈਰੀ ਪੈਂਦੇ ਨੇ ਤੇ ਇਸ ਰੋਹ ਰੀਤ ਨੂੰ ਅਪਣਾ ਕੇ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਅੰਗ ਬਣਾ ਲੈਂਦੇ ਨੇ। ਜੀ ਗੁਰ ਚੇਲੇ ਪਰਚੇ ਪਰਚੰਦੇ, ਕਹਿੰਦੇ ਫਿਰ ਗੁਰ ਚੇਲੇ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਸੱਚੀ ਪ੍ਰੀਤੀ ਹੈ, ਪਰਚੇ ਪਰਚੰਦੇ ਮਤਲਬ ਪ੍ਰੇਮਾ ਭਗਤੀ ਦੇ ਪ੍ਰੇਮ ਰਸ ਵਿੱਚ ਪਰਚ ਜਾਂਦੇ ਹਨ। ਗੁਰ ਚੇਲੇ ਦੀ ਸੱਚੀ ਪ੍ਰੀਤੀ ਪ੍ਰੇਮਾ ਭਗਤੀ ਦੇ ਪ੍ਰੇਮ ਰਸ ਪਰਚ ਜਾਂਦੇ ਹਨ, ਭਾਵ ਇਸ ਕੰਮ ਵਿੱਚ ਹੀ ਲੱਗ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਅੱਗੇ ਜੀ 14ਵੀਂ ਪੌੜੀ ਹੈ, ਗੁਰਮੁਖ ਸੱਚੇ ਪਰ ਉਪਕਾਰੀ ਹਨ। ਗੁਰਮੁਖ ਸੱਚੇ ਪਰ ਉਪਕਾਰੀ ਹਨ। ਕਹਿੰਦੇ ਗੁਰਸਿੱਖ ਮਨ ਪਰਗਾਸ ਹੈ, ਪਿਰਮ ਪਿਆਲਾ ਅਜਰ ਜਰੰਦੇ। ਪਾਰ ਬ੍ਰਹਮ ਪੂਰਨ ਬ੍ਰਹਮ, ਬ੍ਰਹਮ ਬਵੇਕੀ ਧਿਆਨ ਤਰੰਦੇ। ਸ਼ਬਦ ਸੁਰਤ ਲਿਵ ਲੀਨ ਹੋਏ, ਅਕਥ ਕਥਾ ਗੁਰ ਸ਼ਬਦ ਸੁਣੰਦੇ। ਪੂਤ ਭਵਿੱਖੋਂ ਵਰਤਮਾਨ, ਅਵਿਗਿਤ ਗਤ ਅਤ ਅਲਖ ਲਖੰਦੇ। ਗੁਰਮੁਖ ਸੁਖ ਫਲ ਅਛਲ ਛਲ, ਭਗਤ ਬਸ਼ਲ ਕਰ ਅਛਲ ਛਲੰਦੇ। ਪਵਜਲ ਅੰਦਰ ਬੋਹਿਤ ਹੈ, ਇਕਸ ਪਿੱਛੇ ਲੱਖ ਤਰੰਦੇ। ਪਰ ਉਪਕਾਰੀ ਮਿਲਨ ਹਸੰਦੇ, ਪਰ ਉਪਕਾਰੀ ਮਿਲਨ ਹਸੰਦੇ।
ਗੁਰਦਾਸ ਜੀ ਲਿਖਦੇ ਨੇ, ਗੁਰਸਿੱਖ ਮਨ ਪਰਗਾਸ ਹੈ ਪਿਰਮਾ ਪਿਆਲਾ ਅਜਰ ਜਰੰਦੇ। ਕਹਿੰਦੇ ਗੁਰਮੁਖ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਗੁਰਸਿੱਖਾਂ ਦੇ ਮਨ ਵਿੱਚ, ਗੁਰਮੁਖ ਮਨ ਪ੍ਰਗਾਸ ਹੈ, ਗੁਰਮੁਖਾਂ ਦਾ ਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗਿਆਨ ਦਾ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਹੈ, ਪਰ ਇਸ ਗਿਆਨ ਦੇ ਪਿਰਮ ਪਿਆਲਾ ਅਜਰ ਜਰੰਦੇ। ਕਹਿੰਦੇ ਪਰ ਇਸ ਗਿਆਨ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਪਿਰਮ ਪਿਆਲੇ ਭਾਵ ਪ੍ਰੇਮ ਰਸ ਦੇ ਪਿਆਲੇ ਦੀ ਸ਼ਕਤੀ ਹੈ ਜੋ ਆਮ ਲੋਕੀ ਨਹੀਂ ਸੰਭਾਲ ਸਕਦੇ। ਪ੍ਰੇਮ ਰਸ ਦੀ ਸ਼ਕਤੀ ਨੂੰ ਆਮ ਲੋਕ ਨਹੀਂ ਸੰਭਾਲ ਸਕਦੇ, ਪਰ ਗਿਆਨੀ ਗੁਰਸਿੱਖ ਇਸ ਅਜਰ ਨੂੰ ਜਰਦੇ ਹਨ। ਪਰ ਪਿਰਮ ਪਿਆਲਾ ਅਜਰ ਜਰੰਦੇ, ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਪ੍ਰੇਮ ਰਸ ਦੀ ਸ਼ਕਤੀ ਹੈ ਇਹਨੂੰ ਗੁਰਸਿੱਖ ਨੇ ਉਹ ਅਜਰ ਨੂੰ ਜਰਦੇ ਹਨ, ਭਾਵ ਆਪਾਂ ਵੀ ਨਹੀਂ ਜਣਾਉਂਦੇ। ਅੱਗੇ ਪਾਰ ਬ੍ਰਹਮ ਪੂਰਨ ਬ੍ਰਹਮ, ਬ੍ਰਹਮ ਵਿਵੇਕੀ ਧਿਆਨ ਤਰੰਦੇ। ਬ੍ਰਹਮ ਵਿਵੇਕੀ ਦਾ ਮਤਲਬ ਜੀ ਬ੍ਰਹਮ ਦੇ ਵਿਚਾਰਵਾਨ ਜਾਂ ਗਿਆਨੀ, ਜਿਹੜੇ ਬ੍ਰਹਮ ਦੇ ਗਿਆਨੀ ਨੇ। ਪਾਰ ਬ੍ਰਹਮ ਪੂਰਨ ਬ੍ਰਹਮ, ਕਹਿੰਦੇ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਬ੍ਰਹਮ ਵਿਵੇਕੀ ਧਿਆਨ ਤਰੰਦੇ, ਜਿਹੜੇ ਬ੍ਰਹਮ ਵਿਵੇਕੀ ਨੇ ਭਾਵ ਬ੍ਰਹਮ ਦੇ ਗਿਆਨੀ ਨੇ, ਇਹ ਪਾਰ ਬ੍ਰਹਮ ਪੂਰਨ ਬ੍ਰਹਮ, ਪੂਰਨ ਪਾਰ ਬ੍ਰਹਮ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦਾ ਮਨ ਕਰਕੇ ਧਿਆਨ ਧਰਦੇ ਹਨ। ਬ੍ਰਹਮ ਵਿਵੇਕੀ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਬ੍ਰਹਮ ਗਿਆਨੀ ਨੇ ਉਹ ਪੂਰਨ ਪਾਰ ਬ੍ਰਹਮ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦਾ ਮਨ ਕਰਕੇ ਧਿਆਨ ਧਰਦੇ ਹਨ। ਅੱਗੇ ਜੀ ਸ਼ਬਦ ਸੁਰਤ ਲਿਵਲੀਨ ਹੋਏ, ਸ਼ਬਦ ਸੁਰਤ ਲਿਵਲੀਨ ਹੋਏ ਅਕਥ ਕਥਾ ਗੁਰ ਸ਼ਬਦ ਸੁਣਦੇ। ਫਿਰ ਕਹਿੰਦੇ ਸ਼ਬਦ ਦੇ ਰਸ ਦੇ ਨਾਲ, ਸ਼ਬਦ ਸੁਰਤ ਲਿਵਲੀਨ, ਸ਼ਬਦ ਦੇ ਰਸ ਨਾਲ ਸੁਰਤ ਵਿੱਚ ਲਿਵਲੀਨ ਹੋ ਕੇ ਅਕਥ ਕਥਾ ਗੁਰ ਸ਼ਬਦ ਸੁਣਦੇ। ਫਿਰ ਕੰਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਗੁਰੂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਬਾਣੀ ਦੀ ਅਕਥ ਕਥਾ ਉਹਨੂੰ ਸੁਣਦੇ ਹਨ। ਅੱਗੇ ਜੀ ਭੂਤ ਭਵਿੱਖੋਂ ਵਰਤਮਾਨ ਅਵਿਗਿਤ ਗਤ ਅਤ ਅਲੱਖ ਲਖੰਦੇ। ਅਵਿਗਿਤ ਗਤ, ਅਵਿਗਿਤ ਗਤ ਦਾ ਅਰਥ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਉਹ ਹਾਲਾਤ ਜਿਸਨੂੰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਜਾਣ ਸਕਦਾ, ਅਵਿਗਿਤ ਗਤ ਜਿਸਨੂੰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਜਾਣ ਸਕਦਾ ਉਹ ਹਾਲਾਤ। ਕਹਿੰਦੇ ਫਿਰ ਇਸ ਦੇ ਫਲਸਰੂਪ ਇਹਨਾਂ ਗੁਰਮੁਖਾਂ ਨੂੰ ਭੂਤ ਭਵਿੱਖੋਂ ਵਰਤਮਾਨ, ਭੂਤ ਭਵਿੱਖ ਤੇ ਵਰਤਮਾਨ ਤਿੰਨਾਂ ਹੀ ਕਾਲਾਂ ਦੀ ਜੋ ਨਾ ਜਾਣਨ ਵਾਲੀ ਹਾਲਤ ਹੈ ਉਹ ਇਸਦੇ ਗਿਆਤਾ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਭਾਵ ਜਾਣਨ ਵਾਲੇ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਗੁਰਸਿੱਖ ਨੇ, ਉਹਨੂੰ ਭੂਤ ਭਵਿੱਖ ਵਰਤਮਾਨ ਦਾ ਗਿਆਨ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਅਵਿਗਿਤ ਗਤ ਅਤ ਅਲੱਖ ਲਖੰਦੇ, ਕਹਿੰਦੇ ਗੁਰਬਾਣੀ ਦਾ ਵੀ ਪ੍ਰਮਾਣ ਹੈ ਕਿ ਮੰਨੇ ਸਗਲ ਭਵਨ ਕੀ ਸੁੱਧ, ਅਰਥਾਤ ਮੰਨਣ ਕਰਨ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਬ੍ਰਹਮੰਡਾਂ ਦੀ ਖਬਰ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਜਿਹੜੇ ਗੁਰਮੁਖ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਭੂਤ ਭਵਿੱਖ ਵਰਤਮਾਨ, ਜਿਹੜੇ ਮਤਲਬ ਜਿਹਨਾਂ ਦੀ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਹੋਰ ਸੋਝੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਤਿੰਨਾਂ ਕਾਲਾਂ ਦੀ ਨਾ ਜਾਣ ਵਾਲੀ ਸੋਝੀ ਇਹਨਾਂ ਗੁਰਮੁਖਾਂ ਨੂੰ, ਇਹਨਾਂ ਗਿਆਤਾਂ ਨੂੰ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਜੀ। ਅੱਗੇ ਜੀ ਗੁਰਮੁਖ ਸੁੱਖ ਫਲ ਅਛਲ ਛਲ, ਭਗਤ ਬਸ਼ਲ ਕਰ ਅਛਲ ਛਲੰਦੇ। ਕਹਿੰਦੇ ਗੁਰਮੁਖਾਂ ਨੂੰ ਆਤਮ ਸੁੱਖ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਗੁਰਮੁਖ ਸੁੱਖ ਫਲ, ਗੁਰਮੁਖਾਂ ਨੂੰ ਆਤਮ ਸੁੱਖ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਅਛਲ ਛਲ ਜਿਸਨੂੰ, ਅਛਲ ਛਲ ਜਿਹਨੂੰ ਕੋਈ ਛਲ ਭਾਵ ਧੋਖੇ ਨਾਲ ਖੋ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ, ਜਿਸਨੂੰ ਕੋਈ ਮੇਟ ਜਾਂ ਛਲ ਦੇ ਨਾਲ ਧੋਖੇ ਨਾਲ ਖੋ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ। ਭਗਤ ਬਸ਼ਲ ਕਰ ਅਛਲ ਛਲੰਦੇ, ਭਗਤ ਬਸ਼ਲ ਭਾਵ ਪ੍ਰਭੂ ਦੀ ਕਿਰਪਾ ਦੇ ਨਾਲ, ਕਰ ਅਛਲ ਛਲੰਦੇ ਪ੍ਰਭੂ ਦੀ ਕਿਰਪਾ ਦੇ ਨਾਲ ਗੁਰਮੁਖ ਨਾ ਛਲੇ ਜਾਣ ਵਾਲੇ ਕਾਮ ਕ੍ਰੋਧ ਆਦਿ ਵਿਕਾਰਾਂ ਨੂੰ ਛਲ ਲੈਂਦੇ, ਭਾਵ ਬਸ ਵਿੱਚ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹਨ। ਗੁਰਮੁਖ ਸੁੱਖ ਫਲ, ਗੁਰਮੁਖਾਂ ਨੂੰ ਆਤਮ ਸੁੱਖ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਅਛਲ ਛਲ ਜਿਹੜਾ ਜਿਸਨੂੰ ਕੋਈ ਮੇੜ ਜਾਂ ਛਲ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ, ਖੋ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ। ਭਗਤ ਬਸ਼ਲ ਜਿਹੜੇ ਭਗਤ ਬਸ਼ਲ ਨੇ ਪ੍ਰਭੂ ਦੀ ਕਿਰਪਾ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹ ਇਹਨੂੰ ਗੁਰਮੁਖ ਨਾ ਛਲੇ ਜਾਣ ਵਾਲੇ ਕਾਮ ਕ੍ਰੋਧ ਆਦਿ ਵਿਕਾਰਾਂ ਨੂੰ ਛੱਡ ਲੈਂਦੇ ਨੇ, ਬਸ ਵਿੱਚ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹਨ। ਅੱਗੇ ਜੀ ਭਵਜਲ ਅੰਦਰ ਬੋਹਿਤ ਹੈ ਇਕਸ ਪਿੱਛੇ ਲੱਖ ਤਰੰਦੇ। ਭਵਜਲ ਅੰਦਰ ਬੋਹਿਤ ਹੈ, ਕਹਿੰਦੇ ਜਿਵੇਂ ਸਮੁੰਦਰ ਦੇ ਅਥਾਹ ਜਲ ਵਿੱਚੋਂ, ਭਵਜਲ ਅੰਦਰ ਬੋਹਿਤ, ਜਿਵੇਂ ਉਦਾਹਰਣ ਦਿੱਤੀ ਸਮੁੰਦਰ ਦੇ ਅਥਾਹ ਜਲ ਵਿੱਚੋਂ ਇੱਕ ਬੇੜਾ ਉਹ ਕਈਆਂ ਨੂੰ ਪਾਰ ਲਾ ਦਿੰਦਾ, ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਭਵਜਲ ਅੰਦਰ ਬੋਹਿਤ ਹੈ। ਸੰਸਾਰ ਜਿਹੜਾ ਭਵਜਲ ਹੈ ਇਹਦੇ ਭਾਵ ਵਿਸ਼ੇ ਵਿਕਾਰਾਂ ਭਰਮਾਂ ਤੇ ਡਰ ਤੌਖਲਿਆਂ ਦੇ ਸਮੁੰਦਰ ਵਿੱਚੋਂ ਇੱਕ ਪਿੱਛੇ ਲੱਖ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਐਸੇ ਗੁਰਮੁਖ ਦੀ ਸੰਗਤ ਦੀ ਬਦੌਲਤ ਲੱਖਾਂ ਹੀ ਤਰ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਇਸ ਸੰਸਾਰ ਭਵਜਲ ਰੂਪੀ ਵਿੱਚੋਂ, ਵਿਸ਼ੇ ਵਿਕਾਰਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਇੱਕ ਐਸੇ ਗੁਰਮੁਖ ਦੀ ਸੰਗਤ ਦੀ ਬਦੌਲਤ ਲੱਖਾਂ ਹੀ ਤਰ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਪਰਪੁਕਾਰੀ ਮਿਲਨ ਹਸੰਦੇ, ਕਹਿੰਦੇ ਐਸੇ ਪਰਪੁਕਾਰੀ ਭੂਤ ਭਵਿੱਖ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਜਨਨ ਹਰ ਗਿਆਨੀ ਪੁਰਸ਼ ਨੇ ਉਹ ਫਿਰ ਵੀ ਖਿੜੇ ਮੱਥੇ ਹੱਸਦੇ ਮਿਲਦੇ ਹਨ, ਮਿਲਣ ਹੱਸਣ ਦੇ ਖਿੜੇ ਮੱਥੇ ਖਿੜੇ ਹੋਏ ਮੱਥੇ ਹੱਸਦੇ ਮਿਲਦੇ ਹਨ ਜੀ। ਸੰਗਤ ਜੀ ਇਹਨੀ ਸੇਵਾ ਪ੍ਰਵਾਨ ਕਰਨੀ ਜੀ।
अर्थ करते हैं एक ने अनेक गलतियां हो जाती ने संगत जी बख्शन संगत बख्शन हार जी बख्श लेना जी वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह। वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह। संगत जी शब्द गुर पीरा पढ़द्या विचार चल रही सी कि होमे नूं किस तरह दूर किया जा सकता है, जिस लई तीन उपा दसे गए हैं, एक ते सत संगत, दूसरा नाम जप, तीसरा अरदास। सत संगत उत्ते विचार हो चुकी है, नाम जप उत्ते विचार चल रही सी। नाम जप उत्ते विचार करद्या जो टॉपिक चल रहा सी ओ सी कि प्रभु दर ते सुनवाई लई मन तन अरप धर दी लोड़ है। विचार करद्या संत बाबा सेवा सिंह जी लिखते हैं कि चेतता करता है कि जिन्होंने गुरु चरणा विच मन तन अरप धर करके प्यार दी खेड खेडी ते उस प्यार खेड दा आनंद माणिया, उन्हां दियां जीवन गाथावां लिखी जावां, क्योंकि सारा इतिहास प्यार प्रेमियां दे अनूठे रंग च रंगिया पिया है। परमारथ दी सारी खेड ही मन तन अरप धर अते प्यार प्रेम दी बुनियाद ते खड़ी है। प्रसंग दा आकार वड्डा हुंदा जान के इत्थे ही संकोचदा हां, केवल एक गुरु प्यारे भाई गौंदा जी दी प्यार जेवड़ी दा जिक्र जरूर करना है, तां जो पता चल जावे कि प्यार अते अरप धर विच किन्नी शक्ति है। भाई गौंदा जी कीरतपुर साहिब तो गुरु प्रीत रीत विच परोते हुए हुक्म पा काबल चले गए। सिखी दी तुजा चुलाई लंगर लगवा दिते, जो कार भेटा आवे लोड़वंदा विच वंड देन धर्मशाला बनवा दिती। एक दिन अमृत वेले जपजी साहब जी का पाठ करते समय आपका ध्यान गुरु चरणा नाल जुड़ गया ते एकागर बिरती विच आनंद रूप हो गए। इधर कीरतपुर विच सतगुरु हर राय साहब जी दी नेचल अडोल ध्यान मगन संगत विच विराजे रहे। लांगरी सिख ने लंगर पाउण लई बेनती कीती पर साहिबां गल ना बोली। दो पहर बीत गए, दोपहर ढलण उपरंत आप जी ने लंगर छकिया। सिख संगता ने बेनती करन ते आप जी ने केवल इतना ही उत्तर दिता कि भाई प्रेमियो, काबल विच ध्यान मगन बैठा भाई गौंदा साडे चरण छड़दा तद ही असी उठदे। जे असी पहला उठदे तां उसदा त्राह निकलदा सी ते उसदे आनंद विच फर्क पैंदा सी। कुछ समय बाद जो भाई गौंदा जी कीरतपुर साहिब आए, उन्होंने दिन समा दसन अते पुछ करन ते रमज खुली। भाई गौंदा जी ने दसिया कि ठीक उस दिन जपजी साहब जी का पाठ करद्या मैं ध्यान मगन हो गुरु चरणा का कई घड़िया ध्यानी बनिया रहा हाँ, जिस आनंद मौज का वर्णन नहीं किया जा सकता। बाबा नामदेव जी का प्यार कथन भाई गौंदा जी की गाथा ते पूरन टुकदा है। भगत नामदेव जी फरमान करते हैं कि जो गुरु प्यारा मन तन अरप धर गुरु जी अगे कर दिंदा है अते आप सेवक भाव विच दासा भाव विच विचरदा है, उस दास ओ दास खुद परमात्मा दा रूप हुंदा है। ऐसे सेवक दे निमक मात्र दर्शन करन नाल तिन्ने तरह दे ताप दूर हो जांदे हन। ऐसे सेवकां दे चरण परसन नाल संसार रूपी खूह तो मुक्ति मिल जांदी है। प्रभु जी वल्लों भगत नामदेव जी नूं संबोधन है कि हे नामदेव, ऐसे दास मेरी बद्दी होई नूं छड़वा दिंदे हन, पर जे भगत प्यार दी डोर नाल मैनूं बन लवे तां ओह प्यार डोर दी गंढ मेरे पासों नहीं छुटदी। जे किसे समय ध्यान मगन अवस्था विच भगत मैनूं प्यार जेवड़ी नाल बन लवे तां उसदे सामने मैं कोई जवाब नहीं दे सकदा। मैं शुभ गुणा दा बजिया होया हाँ, मैं सारे संसार नूं जीवन देण वाला हाँ, पर मेरा जीवन मेरे दास हन। हे नामदेव, जिस सेवक दे हिरदे च अजेही प्रीति है उस दे हिरदे च प्यार दा प्रकाश है। बाबा नामदेव जी दा फरमान है, दास अनिन मेरो निज रूप, दर्शन निमक ताप त्रई मोचन, परसत मुकत करत ग्रह खूप रहाओ। मेरी बंदी भगत छड़ावै, बंद है भगत ना छूटै मोह, एक समय मोखो गह बंद है तौफुन मोह पै जवाब ना होए। मैं गुण बंद सगल की जीवन
मेरी जीवन मेरे दास, नाम देव जाके जी ऐसी, तैसो ताके ताके प्रेम प्रगास। जदों आपां गुरबाणी नूं ध्यान नाल पढ़िए तां बेअंत प्रमाण अरदास बेनती दे साडे सामने आउंदे हन। जदों भी किसे भगत जन ने प्यार विच भेज के प्रभु परायण होके अपने मालक अगे अरजोई कीती, मालक ने उस अरजोई नूं सुन अपने प्यारे दी लाज पत रखी। पढ़िए गुरबाणी विच बाबा नामदेव जी दी अपनी हड बीती। हे मेरे सोहणे प्रभु, तू मैनू ना विसारी, तू मैनू ना भुलाई। ऐ जो मंदर दे जात अभिमानी ब्राह्मण हन, इन्हां नूं अपनी अखौती उच्ची जात दा भरम पिया होया, जिस करके इन्हां ने मैनू नीवी जात दा जान के शूदर शूदर कह के मार कुट करदिया मंदर विचों बाहर कढ दिता है। हे मेरे प्यारे पिता, तू ही दस मैं हुण की करां। जे तुसी मेरी बेनती दे उत्तर विच ए कहोगे कि हुण इन्हां पंडियां दा जोर जुलम सहारी जा, मरण पिछों तेनू मैं मुक्त कर देवांगा, पर हे परमात्मा, उस मरण पिछों दित्ती मुक्ति नूं कौन जानेगा। ऐ जात अभिमानी पंडे मैनू शूदर शूदर नीच नीच कह के मेरा अनादर करदे हन। हे पिता परमात्मा, इन्हां दे अनादर करन नाल आप जी दी वड्याई ही घटदी है। हे प्रभु पिता, तू बहुत दयालु कृपालु ते अमित बल वाला है। हे प्रभु जी, तेरा आज तक किसी ने भी अंत नहीं पाया, मेरी भी इज्जत रखो। भगत जी दी अरदास सुनदे ही स्थूल मंदिर दा दरवाजा घूम के नामदेव जी वल हो गया अते जात अभिमानियां वल मंदिर दी पिट हो गई। मोको तू ना विसार, मोको तू ना विसार, तू ना विसारे रामैया, मोको तू ना विसार, तू ना विसार, तू ना विसारे रामैया। आलावंती एह भ्रम जो है मुझ ऊपर सब को पिला, सूद सूद कर मार उठायो कहां करो बाप बीठला। मुए हुए जो मुकत देहोगे मुकत ना जाने कोयला, ए पंडिया मोको ढेड कहत तेरी पैज पिछौंडी पिछौंडी होयला। तू जो दयाल कृपाल कहियत है अत भुज पयो अपराला अपारला, फेर दिया देहोरा नामे को पंडियन को पिछवारला। ऐसे घटना नू भगत जी ने भैरो राग विच बड़े प्यार अते विस्थार नाल होर निखारिया है। हे परमात्मा, मैं ता बड़े चाव नाल तेरे देहरे च भगती करन वास्ते आया सा, पर इन्हां ब्राह्मणा ने मैनू फड़ के मंदिर चो बाहर कढ दिता, इस लई कि मेरी जात नीवी है। हे प्रभु, तुसी ही दसो जिस जात विच तुसी मैनू जन्म दिता है, इस जाति नू तेरी भगती करने दा कोई हक नहीं, फिर तुसी मैनू इन्हां छीबियां दे घर विच किस वास्ते पैदा कीता। इस तरह प्यार विच भिज के अपने पिता परमेश्वर जी दे अगे प्यार स्थानी अरदास कीती ते कंबली जिस नू विछा के उपर बैठ भगती करदे सन मोढे ते पलटा के रख लई ते मंदिर दे पिछले पासे समाधि ला के प्रभु जी दे गुण गायन विच मगन हो परमात्मा नाल इक सुर हो गए। ज्यों ज्यों नामदेव जी परमेश्वर जी दे प्यार विच भिज के गुण गाउंदे हन, प्रभु जी ने ऐसी अश्चर्ज खेड वरताई कि मंदिर दा मूंह घूम के भगत नामदेव जी वल होई जा रहा है ते जात अभिमानी पंडतां वल मंदिर दी पिट्ठ हो गई। भगत नामदेव जी दी अपनी हड बीती पढ़िए। ज्यों ज्यों नामा हर गुण उच्चरै, भगत जना को देहोरा फिरै, हस्त खेलत तेरे देहरे आया, भगत करत नामा पकर उठाया। ही नड़ी जात मेरी जादम राया, छीपे के जन्म काहे को आया। ले कमली
चलियो पलटाए देहरे देहरे पाछे बैठा जाए देहरे पाछे बैठा जाए ज्यों ज्यों नामा हर गुण उचरे भगत जना को देहरा फिरे भगत जना को देहरा फिरे। प्यार रजोई विच कैसी बरकत है जिसका जिक्र भाई गुरदास जी ने भी अपनी वारा च कीता है। गाए मुई जीवालियों नाम देव का छपर छाया फिर देहोरा रखियों चार वरन ले पैरी पाया। भगत सदना जी उपर भी औखा समा आया जदों भगत जी उत्ते एक नौजवान औरत ने उसके पति नूं मार देन दा दोष आरोपित कर दिता। राजे दे हुकम मुताबक सदना जी नूं दीवार विच चिण के जानो मार देन दी सजा सुनाई गई। साखीकार अनुसार जदों सदना जी नूं नीह विच खड़ा करके दीवार दी उसारी आरंभ कीती सदना जी ने अपने मालक प्रभु जी दे चरणा च रख्या वास्ते बेनतियां करनियां आरंभ कीतियां। हे प्रभु एक राजे दी लड़की नाल व्याह कराउण वास्ते एक तरखाणा दे लड़के ने तेरा भेख धारण कीता जो निरोल काम वासना वाला ते स्वार्थी सी पर हे प्रभु तुसी उस दी भी इज्जत रखी। हे जगत गुरु जे तुसी ऐ आखो कि तेरे कर्म बहुत माड़े हन तेनू उन्हां कर्मां दी सजा मिल रही है। हे जगत गुरु मैं तेरी शरण विच आया हाँ जे तेरी शरण विच आया भी कर्मां दा नाश नहीं होना फिर तेरे तेरे विच जगत गुरु होण दा की गुण है। हे प्रभु शेर दी शरण विच पैण दा की लाभ जे शेर दी शरण विचों भी गिद्दड़ आके खा जावे। पपीहा एक पानी दी बूंद खातर तड़फदा है जे उसदे प्यास नाल प्राण निकल जाण पर जाण तो पिछों उसनूं पानी दा समंदर मिल जावे पपीहे दा किस कम। मेरे प्राण निकलण वाले हन जिंद अस्थिरता महसूस कर रही है छेती बोड़ी करो भला जे दरिया विच डुब के मर गए नूं उपरंत बेड़ी मिल जावे उसदा किस उसदा की कम। जे ज्योंदे नूं जदों डुब रहा सी उस वेले बेड़ी मिल जांदी तां उसदे प्राण बच सकदे सन अरदास बेनती प्रभु दे दर विच प्रवान नहीं होई हुंदी वी किवें क्योंकि सदना जी ने प्रभु अगे अर्प धर नहीं कीता। ए बेनतियां नहीं सन ए तां प्रभु नूं ताने उलामे दित्ते जा रहे सन। सदना जी दा फरमान पढ़िए स्पष्टता हो जावेगी। नृप कन्या के कारण एक भया भेख धारी कामार थी स्वार्थी वाकी पैज सवारी तब गुर कहा जगत गुरा जो करम ना नासै सिंह सरन कत जाइए जो जंबुक ग्रासै रहाओ। एक बूंद जल कार ने चात्रिक दुख पावे प्राण गए सागर मिले फुन काम ना आवे। प्राण जो थाके थिर नहीं कैसे बिरमावो बूढ़ मुए नौका मिले कहो कहे चढ़ावो। जदों भगत जी ने प्रभु जी अगे अर्प धर करके पुकारिया हे प्रभु मैं कुछ भी नहीं हाँ मैं कुछ भी नहीं हाँ मेरा संसार विच कोई भी ओट आसरा नहीं मैं निआसरा हाँ मैं तेरा दास हाँ मेरी लज पत रखो जी। बस भगत जी दे आपा समर्पित करन दी देर सी जदों भगत जी ने पुकारिया हे प्रभु मैं ना ही कछ हो नहीं किछ आहे ना मोरा औसर लज्जा राख लियो सदना जन तोरा। उलामे छड़ के जन बनन दी लोड़ सी जदों सदना जन तोरा क्या सदना जी उदाले चिणी जा रही दीवार ढह गई इट्टां खिंड गईयां प्रभु ने अपने भगत दी पैज रखी। सो अरदास दी पूर्ति लई पंजवें पातशाह जी दे फुरमान अनुसार बिरती बनाउण दी लोड़ है छोट सियाणप सगल मन तन अरप तर। अरदास विच ऐसी शक्ति है अरदास अणहोणियां भी होंद विच लै आउंदी है। प्रभु भगतां दा अते श्रद्धावान गुरसिखां दा इतिहास ऐसियां बेअंत घटनावां नाल भरिया पिया। असीं भी होमे दीरग रोग दी गिरफ्त विच फसे हुए हाँ। ए होमे ही
जम्मण मरण दा मूल कारण है, सतगुरां दा वचन है, आवंत जवंत थकंत जिया दुख सुख बहु भोगणा। मनुख हठ नाल अपने बल नाल होमै तो छुट नहीं सकता। हठ नाल यतन नाल माया तो छड़ी जा सकती है, मैल माड़ियां छड़ियां जा सकदियां हन, धियां पुत्रां नूं त्यागिया जा सकता है, पर ऐ सारे किस्म दी माया नूं छड़न दा माण जो है उसनूं तजना अत ही बिखम है। इस माण ने ता वड्डे वड्डे ऋषियां मुनियां सदना वालियां नूं मिट्टी विच मिला दिता है, साधना वालियां नूं मिट्टी विच मिला दिता है। तद ही बाबा कबीर जी ने पुकार के क्या है, कबीर माया तजी ता क्या पया, जो मान तजिया नहीं जाए, मान मुनि मुनिवर गले, मान सबै कौ खाए। मान ही एक ऐसी पलीत ताई है जो सारे धार्मिक कर्म कांडा नूं निष्फल बना दिंदी है। सतगुरु श्री गुरु तेग बहादुर साहिब जी का फुरमान है कि कोई मनुख तीरथ इशनान भी कर लवे, वर्त नेम भी पूरे निभाए, पुन दान नूं भी अपनी जिंदगी का हिस्सा बना ले, पर नाल ए कर्म करन दा हिरदे विच माण धारे, होमै करे, ऐसे जग्यासु दा सारा कीता होया शुभ कर्म हाथी दा इशनान बन के रह जांदा है, भाव सब निष्फल हो जांदा है। साहिबां दा फुरमान है, तीरथ बरत अरदान कर, मन में धरै गुमान, नानक ने फल जात तह ज्यों पुंचर इशनान। होमै तो बचना बहुत कठिन है, होमै किन्ने को रूप धार के मन नू आ चंबड़दी है, इसका वर्णन करना अत कठिन है। एक समय गुरमत दे महान दार्शनिक गुरसिखी की कमाई दे पूरन धारनी भाई साहब भाई गुरदास जी दे हिरदे विच होमै ने सूक्ष्म रूप विच आ डेरा लाया। मन विच हंकार पैदा हो गया कि गुरसिख दा अपने गुरु उपर इन्ना अतुट विश्वास भरोसा होना चाहिए है कि जे गुरु सिख दी परख करन वास्ते सांग भी वरत लवे, गुरसिख नूं भरमना नहीं चाहिए, सगों अडोल निश्चा रख के उस सांग विचों साबत निकल जाना चाहिए है। गुरु उपर अटल विश्वास भरोसे की सूक्ष्म होमै अधीन एक पौड़ी की भी रचना कर दिती ते उदाहरणा दितियां कि जे मां आचरण तो हीणी भी हो जावे, पुत्र उसकी निंदिया नहीं करता, जे गऊ माणक निगल जावे उसका पेट चीर के उसनूं मार नहीं देता, जे पति व्यभिचारी हो जावे तो पत्नी अपने सत धर्म से कायम रहे, जे बादशाह अपने हुक्म नाल चम दे सिक्के चला दे, नौकरा दा कोई चारा नहीं उह तां बादशाह दे हुक्म नूं मनदे हन, जे कोई ब्राह्मणी शराब पी लवे भावें सारे लोग करिजदे हन पर उस नूं ब्रह्म हत्या दे दोष तों डरदे जानो नहीं मारदे। इसे तरह जे सिख दी प्रीख्या लैण लई गुरु वांग कोई स्वांग वरतदा है तां सिख अपना सिदक भरोसा ना हारे। जे मां होवै जारनी क्यों पुत पतारे, गाई माणक निगलिया पेट पाल ना मारे, जे फिर बहु घर हंडणा सत रखै नारे, अमर चलावै चम दे चाकर वेचारे, जे मद पीता बामणी लोए लुजण सारे, जे गुर सांग वरतदा सिख सिदक ना हारे। मन विच अहंकार बन जाना भी कुदरती सी क्योंकि आप भाई साहब उस समय भी अडोल भरोसे विच रह के गुरु दे चरणा नाल जुड़े रहे, जिस समय साहिब श्री गुरु हरगोबिंद साहिब जी ने पहले सतगुरां दी रीति दे उल्ट दो तलवारां धारण कीतियां, शस्त्र घोड़े खरीदने ते रखने आरंभ कर दिते, सूरमियां नूं भर्ती करके जंगी मशकां करनियां आरंभ कर दित्तियां, शाम दे समय घोड़ियां ते सवार होके जंगलां विच जाके शिकार खेडण लग पए। इस तरह की सारी किरिया वेख के चंगे चंगे करनी वाले गुरसिख भी तरह तरह दियां गल्लां करन लग पए कि वेखो पहले सतगुरु तां नेम नाल धर्मशाला विच बैठते सन पर गुरु हरगोबिंद जी एक थावे टिक के बैठते ही नहीं, पहले सतगुरां दे दर्शनां नूं बादशाह चल के आउंदे सन पर इस नूं गिरफ्तार करन लई बादशाह व्योंता बना रहे हन। पहले सतगुरां दी तरह इस सतगुरु दे दर्शन संगतां नूं नहीं हुंदे क्योंकि इह दौड़िया ही फिरदा है, किसी दे डराया भोरा जिन्ना भी डरदा नहीं। पहले पंजे सतगुरु तां सिंघासन ते बैठ के संगतां नूं दर्शन दिंदे सन पर इसने कुत्ते रखे हुए हन ते शिकार खेडदा फिरदा है। पंजे गुरु तां गुरबाणी उच्चारण करदे सन, कीर्तन सुणदे ते गुरबाणी गाउंदे हन, ए
ना बाणी रचदा है ना सुनदा है ना ही गा के संगतां नूं सुणाउंदा है। यह छेवां गुरु सिख सेवकां नूं कोल नहीं बहाउंदा। पहले सतगुरु सेवा नूं कोल बिठा के प्यार करदे सन, पर इसने दोखी दुष्टां नूं मूंह लाया है, भाव उन्हां नूं इसने आगू बनाया है। भाई साहब फरमान करते हैं कि सच कदी भी लुकाया लुकदा नहीं, यह केवल गुरु का सांग ही है। जड़े पक्के सिख हैं वह तो भवरे वांग हैं, जिवें भौरा तरह तरह के फुलां दे रंग वेख के भटकदा नहीं, वह फुल की सुगंधी ते रस प्राप्त करता है। इसे तरह विश्वास वाले गुरसिख गुरु के सवांग रचन से भरम दे नहीं, वह सदा गुरु के चरणों से भौरे बने रहते हैं। सिखां दा नेचा है वह जानते हैं कि गुरु हरगोबिंद साहब जी अजर नूं जर रहे हैं ते अपने आप नूं अपना आप किसे नूं जणाउंदे नहीं हैं। धर्म साल कर बई दा इक थां ना टिकै टिकाया, पातशाह घर आमदे गढ़ चढ़िया पातशाह चढ़ाया, उमत महल ना पावदी नठा फिरै ना डरै डराया, मंजी बै संतोख दा कुत्ते रख शिकार खिलाया, बाणी कर सुन गाम दा कथै ना सुनै ना गाव सुनाया, सेवक पास ना रखियन दोखी दुष्ट आगू मुंह लाया, सच ना लुकै लुकाया चरण कवल सिख पवर लुभाया, अजर जरै ना आप चढ़ाया। ऐसे बदले हुए स्वांग विच भाई साहब सिखां नूं धीरज ते सिदक रखण लई उपदेश करते रहे ते प्रेरणा दिंदे रहे कि जे गुरु स्वांग भी रचे सिख नूं अपने सिदक ते भरोसे ते कायम रहना चाहीदा है। भाई साहब जी दे अपने ही कथन अनुसार गुरसिखी का मार्ग बहुत कठिन है, गुरसिखी खंडे की धार वर्गी तिखी है, गुरसिखी का मार्ग बहुत बरीक ते सूखम है, इत्थे कीड़ी ते मच्छर वर्गी हौली चीज भी टिक नहीं सकती, भाव थोड़ी रंगता थोड़ी हंगता रखण वाला भी गुरसिखी दे मार्ग ते चल नहीं सकता। गुरसिख बनन वास्ते आपा भाव गवाउणा ही पैंदा है। हे भरावो, गुरसिखी वाल नालों भी बरीक है, इत्थे तां जिवें तेल दी प्राप्ति लई तिलां नूं कोलू विच पीड़िया जांदा है, एहो जी कुर्बानी करनी पैंदी है। गुरसिखी बारीक है खंडे धार गली अत भीड़ी, उथै टिकै ना भुण हणा चल ना सकै उपर कीड़ी, वालों निक्की आखियै तेल तिलों लै कोलू पीड़ी, वालों निक्की आखियै तेल तिलों लै कोलू पीड़ी। संगत जी समा बहुत हो गया है, इस विचार की इत्थे ही समाप्ति करते हाँ। हजे काफी लंबा विचार है, इस नूं नैक्सट सैटरडे नूं कंटिन्यू करांगे। संगत जी होइयां भुल्लां चुकां दी खिमा बख्शिश करना संगत बख्शनहार है, इन्नी सेवा प्रवान करना जी। वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह।